मैंने स्कूल में टॉप कर दिया है, मेरी मम्मी खुश हो जाएगी। मेरी मम्मी को अब ठेला नहीं चलाना पड़ेगा, मैं पढ़ लिख कर IAS बन जाऊंगा। ये देखो मम्मी, 100 मार्क्स, वो भी सभी सब्जेक्ट में। वाह, लो ब्रेड खाओ। मम्मी मैं जा रहा हूँ शिकार करने, और डिनर भी बना देना। जा रहा हूँ, मछली का शिकार करूंगा। यहाँ से बाल्टी उठा लेता हूँ, ये रहा मछली। ऑक्टोपस भी पकड़ लेता हूँ, यहाँ से केकड़ा भी पकड़ लेता हूँ, ये स्वादिष्ट शीप भी उठा लेता हूँ, माइक्रोवेव में पकने के लिए रख देता हूँ, सलाद भी बना लेता हूँ। बन गया मेरा डिनर। बस मालकिन का इंतजार है।